हमारे पास वैगन आर आई हुई है। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और बैक गियर देते हैं तो आवाज़ आता है, तो इसलिए आपको चेक कराते हैं और प्रॉब्लम पकड़ते हैं कहाँ से है। गाड़ी को देख सकते हैं, स्टार्ट किया, बैक गियर, हैंड ब्रेक डाउन, देखिएगा, आवाज़ सुनिएगा, सुन सकते हैं। फिर से आगे करके पीछे करते हैं, सुन सकते हैं, कड़कड़ करके आवाज़ आ रही है, देख सकते हैं। तो हमको लग रहा है कि इसके साइलेंसर में दिक्कत है। नीचे साइलेंसर की तरफ चल के देखते हैं कहाँ से क्या प्रॉब्लम है और आपको वीडियो में दिखाते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। वीडियो में बने रहें। देख सकते हैं ये आवाज़ कर रहा है बैक गियर डालते ही। तो इसका उपाय करते हैं कि इसमें रबड़ लगा देंगे या ऐसा कुछ चीज़ दे देंगे जो जले ना। इसको उपाय करते हैं। थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें।